पहलगाम आतंकवादी हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच बढ़ते तनाव की वजह से केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 7 मई को मॉक ड्रिल करने के निर्देश दिए हैं। इस ड्रिल का मकसद नागरिकों और अधिकारियों को पाकिस्तान के साथ बढ़ते तनाव के बीच नए और जटिल खतरों के लिए तैयार करना है। इस अभ्यास में हवाई हमले की चेतावनी देने वाले सायरन का परीक्षण, नागरिक सुरक्षा तैयारियों का आकलन, बंकर की तैयारी की जांच और संकट के समय में क्या किया जाए, ये सब सिखाया जाएगा। Well, mock drills is a practice exercise to prepare people, organizations, authorities for real life emergencies. For example, it can be fire, it can be earthquake, it can be medical emergency or terrorist attack or war, So through mock drills, an organization, it sees how it can be effective in an emergency, and what are its weaknesses, if there are any weaknesses. So all the state will conduct this, the civil defense organization. So we are not, in India, we are not used to it. So we need some form of communication. How will people communicate? देश के 244 जिलों में होने वाली ये मॉक ड्रिल 1971 के युद्ध के बाद पहली बार होगी। मॉक ड्रिल एक प्रकार की तैयारी है जो हवाई हमले के सायरन, संचार लिंक और प्रतिक्रिया टीमों की तैयारियों को जांचती है, ताकि दुश्मन के हमले के दौरान बचाव के लिए लोग तैयार रहें। Well, what I'm told is that all 244 districts in the country are scheduled to undertake this exercise. So one of the things will be the air raid warning system, and also radio communication. Radio is one means in which through a warning can be, and there is a siren. There will be an air raid siren which says, well, air raid is imminent, take shelter, let's say get away from the balcony, hide in bunkers, and that kind of stuff. So the exercise will see how effective the civil defense services are, because they have not, as I said, they have not had much practice. जानकारों का मानना है कि इस मॉक ड्रिल से कई उद्देश्यों की पूर्ति होगी। मुश्किल वक्त में किसी भी ऑपरेशन की तैयारी, एजेंसियों के बीच कोऑर्डिनेशन और आम जनता को जागरूक करना शामिल है। इस दौरान चेतावनी प्रणालियों को जांचना, शेल्टर होम और संचार चैनलों में आई दिक्कतों को पहचानना है, ताकि नागरिक सुरक्षा के नजरिए से आने वाले वक्त में इन्हें दुरुस्त किया जा सके। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।